ओके, आज लास्ट पीरियड में हमने किया था नेचर स्टडी, ये वाला, राइट। ये फ्लावर देखे थे हमने, राइट। सब फ्लावर ही। तो आज नेचर स्टडी में नेचर स्टडी फिनिश। आज बर्ड स्टडी, बर्ड। ओके, आर यू रेडी? आप सब तैयार हो? यस, नो? मेरी आवाज आ रही है या नहीं आ रही है? टुडे बर्ड स्टडी। ओके, आज हम बर्ड्स, अलग अलग बर्ड्स की स्टडी करेंगे। उसमें से एक ये बर्ड है, सिंपल और सोबर। तो आज ये बर्ड हम ड्रॉ करेंगे और उसके अंदर कलर करेंगे, वाटर कलर करेंगे, राइट। फर्स्ट तो हमें स्टेप बाय स्टेप ड्रॉ करना है। स्टेप मीन्स जो ओल है, सर्कल है, वो फेस में सर्कल आएगा, उसके बॉडी में मीन्स ओल। यहाँ पे मैं बिल्कुल ब्राइट ड्रॉ कर रहा हूँ, इसलिए आपको विजिबल भी नहीं होगा, थोड़ा कैमरे में नहीं आएगा। आप ध्यान से देखो। अब थोड़ा सा आपको लाइनिंग वर्क थोड़ा दिखाई दे रहा होगा, राइट। फेस, यहाँ पे आइस बनाएगी, फिर विंग्स, पंख उसकी।
लेग ड्रॉ करेंगे। अब पूरा क्लियर पिक्चर दिखाई दे रहा है, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो इसका। ओके, और जिस पर वो बैठा वो सूखा ट्री है, ब्रांच है। ओके, यहाँ बैकग्राउंड कलर से स्टार्ट करते हैं। मैंने कलर में ग्रीन प्लस ब्लैक लिया, जो ग्रे ग्रीन टोन आएगा और बिल्कुल अच्छा लगेगा, इंग्लिश कलर जैसा।
बैकग्राउंड में तो हल्का सा लाइट कलर हो गया, बिल्कुल वाटर कलर इफेक्ट लानी है। ओके, थोड़ा ग्रास भी उगा लेते हैं नीचे की तरफ, ग्रीन कलर से हल्के से स्ट्रोक लगा के। अब ठीक है, बैकग्राउंड हो गया। बर्ड में कलर स्टार्ट करते हैं लाइट ब्लू से। बिल्कुल वाटर कलर इफेक्ट है, इसलिए वाटर ज़्यादा और कलर का कम यूज़ करना है। पूरे में अच्छी तरह फिलअप कर देना है। जहाँ पे हो रहा है वहाँ पे, जहाँ डार्क है वहाँ डार्क और लाइट है वहाँ लाइट। तो आप ध्यान से देखो, सी केयरफुली।
डार्क है वहाँ डार्क देंगे। बर्ड्स में अब पहले ड्राई होने देते हैं, तब तक हम ये जो स्टेम है थर्ड, उसे ब्राउन कलर से स्टार्ट कर दे। ओके, बर्ड के जो लेग थे उसमें ब्राउन प्लस ब्लैक रखा था, और ये स्टेम है थर्ड, उसमें ब्राउन। ऐसे कलर करना है वाटर और उसको मर्ज कर देना है। यहाँ पे आपके पास जो खराब ब्रश है, जैसे उसके बेर चारों ओर हो गए हो, ऐसा ब्रश ले सकते हैं, तो इजीली स्ट्रोक लगाते ज़्यादा में लाइनिंग ना करनी पड़े। ओके, तो थोड़ी थोड़ी सी इफेक्ट ब्रश से ही आ जाए। आप ध्यान से देखो, पता चल जाएगा। ऐसा ब्रश, आप ब्रश को थोड़ा दब प्रेस करके भी ओपन एयर हो जाए तो उसके अलग अलग एयर लगेंगे, उससे इजीली स्ट्रोक लगा सकते हो।
इस तरह हमें डार्क कलर से आउटलाइन और डिटेलिंग देनी है धीरे धीरे। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बाय।